तो गाइस बहुत सारे लोग के अभी के टाइम पे वीडियो एडिटिंग करते हैं लेकिन एफएक्स नहीं मिलता है। तो भाई मैं आपको एफएक्स के बारे में बताऊंगा। आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो इसी एफएक्स को, और मैं इसका नेम भी यहाँ पर शो कर दूंगा। और मेरे वीडियो पे नए है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। इस वेबसाइट का नाम यहाँ पर स्क्रीन पे मैं दे रखा हूँ, आप जाके उसी से आप जितने सारे चाहो इतना एफएक्स आप डाउनलोड कर सकते हो। ये फ्री में है, कोई कॉपीराइट इशू नहीं है। आप जितने सारे इफेक्ट्स आपको मिल जाएगा, आप जो चाहो वो डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे वीडियो पे नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।